ਅਤੇ ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਭੁਲੇਖਾ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਲੱਗਦੇ ਤਾਂ ਲੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ 20 ਦੇਵਾਂਗੇ, 25 ਦੇਵਾਂਗੇ, ਲਾਏ ਹੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ 5 ਲੱਖ ਲਈਏ ਚਾਹੇ 10 ਲਈਏ, ਪਰ ਤੈਨੂੰ 25-30 ਹਜ਼ਾਰ ਜਾਂ 50 ਹਜ਼ਾਰ ਜੋ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ 32,000 ਰੁਪਈਆ ਲੱਗਾ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲ, ਅਤੇ ਮੱਖੀ ਨੂੰ ਜੱਫਾ ਲਾਇਆ ਸੀ ਮੰਗੀ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਮੰਗੀ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਮੇਜਰ ਲੀਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਖੇਡ ਰਹੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਮਿਲੇ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਈ ਥਾਂ ਤੋਂ ਗੱਲ ਇਹ ਉੱਭਰ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ੇ ਵੱਲ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰਮੋਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਸੁਣਨ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਪਲੇਅਰ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਨਾਂ ਲਵੇ, ਮੈਨਸ਼ਨ ਕਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜੀ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਧਰਮਾ ਹਰਿਓ ਅਰੰਗ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਖੇਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਮਾਂ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨੇਕ ਦਿਲ ਇਨਸਾਨ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਸਰਦਾਰ ਅਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਟੰਡਾ। ਸੋ ਆਓ ਫਿਰ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲਬਾਤ। ਹਾਂਜੀ ਟੰਡਾ ਸਾਹਿਬ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਰੰਗ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਚੈਨਲ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹੋਰ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਨੇ ਟੰਡਾ ਸਾਹਿਬ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ, ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਜੀ। ਸੋ ਟੰਡਾ ਸਾਹਿਬ, ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਪ੍ਰਮੋਟਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਵੀ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡੇ ਹੋ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਪਿੰਡ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਖੇਡਦੇ ਸੀਗੇ ਜੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਇੰਗੇਜਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਏ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਓਪਨ, ਉਹ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਖੇਡਦੇ ਸੀਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਗਏ ਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ GGN ਗੁੱਜਰਾਂਵਾਲਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਖਾਲਸਾ ਕਾਲਜ ਜੀ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਨਾਨਕੇ ਪਿੰਡ ਆ ਚੀਮੇ ਕਲਾਂ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬੜੇ ਪਿੰਡ ਧਲੇਤੇ ਦੇ ਕੋਲ ਆ, ਹਾਂਜੀ, ਗੜੀ ਮਸਾਣੀ ਦੇ ਲਾਗੇ ਜੀ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਮੈਂ ਏ ਟੀਮ ਬਣਾਈ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਕੁਲਦੀਪ ਮੱਲੇ ਹੋਣੀ ਬਾਹਰੋਂ ਚੱਕਾਂ ਵਾਲਾ ਪੰਡਿਤ, ਪ੍ਰੇਮਾ ਘੁੰਮਣਾ ਮਾਣਕਾਂ ਵਾਲਾ ਸੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਤਾਰਪੁਰ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਸਰਹਾਲ ਮੰਡੀ ਤਾਰਪੁਰ ਸੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ, ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿ 58-55 ਕਿਲੋ ਵਾਲੇ ਪਲੇਅਰ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਲਾਇਆ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਗੜੀ ਦਾ ਜੇਜੂ, ਅਤੇ ਉਹ ਰੇਡਰ ਲੈ ਕੇ, ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ 55 ਕਿਲੋ ਵਾਲੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨ ਵੀ ਉੱਦਣ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰੇਡ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਰੇਡ ਨਹੀਂ ਰੁਕੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ 1-2 ਨੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਸਟੋਪਰ ਵੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਜਣੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ 86 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਬੱਡੀ ਵੇਚਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਬੱਡੀ ਵੇਚਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਮੈਂ 3 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਗਿਆ ਇੰਗਲੈਂਡ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਨਕੇ ਪਿੰਡ ਮਾਮਿਆਂ ਸਾਡੇ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਫੀ ਸੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੈਂ 3 ਸਾਲ ਇੱਥੇ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡੇਟ ਲੰਘਾਈ ਉਹ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸਹੁਰਿਆਂ ਨੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਵੀ ਮੇਰੇ 5 ਦਿਨ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵਿਜੈਨਗਰ, ਦੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਮਨਿਆਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ 86-29 ਮਈ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਕਣਕ ਕਣਕ ਉਤਰ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਮੁਕਾ ਕੇ ਜੀ ਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਫਿਰ ਆਉਣ ਦਾ ਸਵਾਦ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ? ਉਹ ਇੱਥੇ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀਗਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ, ਕਿਉਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕਾਫੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਜ਼ੋਰ ਵੀ ਕਰ ਲਈਦਾ ਸੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਨਾਨਕੇ ਪਿੰਡ ਜਦੋਂ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮੁੰਡਾ ਘੋਨਾ ਉਹ ਅਖਾੜੇ 'ਚ ਸੁਰਜੀਤ ਹੋਣਾ ਵਾਲੇ ਲੱਲੀ ਭਲਵਾਨਾਂ ਦੇ ਅਖਾੜੇ 'ਚ ਜ਼ੋਰ ਕਰਦਾ ਸੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਜੀਗਰਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਨਾਲ ਦੇ ਚੀਮੇ ਪਿੰਡ ਆ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਨਕਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਆਉਣੀ ਜਾਣੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਅਖਾੜਾ ਵੀ ਪੱਟ ਲਿਆ, ਅਤੇ ਵੇਟ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ, ਅਤੇ ਕਬੱਡੀ ਨਾਲੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਲੈਣੀ, ਨਾਲੇ ਭਾਰ ਭੂਰ ਚੁੱਕ ਲੈਣਾ ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਾਲਾ ਜ਼ੋਰ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਮੁੰਡੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਘੱਟ ਰਵਾ ਸੀ, ਨਸ਼ੇ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਲਾਇਆ, ਕਬੱਡੀ ਵੱਲ ਭਾਰ ਚੱਕਣ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ੋਰ ਵੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ। ਅਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਖੇਡੇ ਉੱਧਰ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ? ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਗਿਆ ਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸ਼ੌਂਕ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮੇਰੇ ਮਾਮੇ ਹੋਣੀ ਆ, ਅਤੇ ਰੈਡਿੰਗ ਟਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਗਿਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁੰਡੇ
कबड्डी कबड्डी कितने उत्थे भी थोड़ी बारी जिदा कुछ जोर घोलते होंगे सी मुंडे तो प्रैक्टिस भी करते होंगे सी पाकिस्तानी सी दो मुंडे तो उत्थे मैं पहले दिन जो गया तो उन्हें खेडिया तो सारा फिर वो जो शहर ही बकब हो गया तो उत्थे मैं उन्होंने चो जिदा भी थोड़ा वधिया सीगा सारे चो तो फिर असी कबड्डी की टीम एंटर कराई तीन चार साल अपने टाउन के टूरनामेंट भी कराए तो प्लेयर भी काफ़ी सदे बहुत ज़्यादा जिद लक्की कराली तो क्लच की भी राधारी सी पाई गोगी जरगड़ी भी सद्या गुरचेत नुपणा वाला तो लड्डू की भी पाँदे सी तो बीजा नहीं लगा होर शमिंदर भाऊ है ना तो तुम पुछ सकते हो हाँ होर काफ़ी उस एरिए मालवे तो बहुत ज़्यादा प्लेयर सदे हाँ जी जो कि कनेडा भी जाके सैट हो तो धीरा भी उदों खेड़िया साढ़े टाउन ना भी धीरा डडविंडी वाला हाँ जी तो इन्हों क्लच तो पहला असी एंटर कराई सी टीम अपने टाउन की कोई प्लेयर तो बहर खेलन तो गया ही नहीं सी है ही नहीं सी साउथहैम्पटन असी पहली बारी उत्थे साडा लगा सगा मैच चौधरी सवरना तो जीता तो पाली ये चार स्टॉपर सी जीता मेरे ख्याल पहले साल खेडिया सगा तो इन्हां दे नाल होया सी हाँ तो उत्थों साडी फिर शुरुआत होंदी है फिर प्लेयर मंगाउण लग पिया बाहरों हाँ जी तो फिर प्रमोटर बन गया फिर उन्होंने भी लुक आफ्टर करनी फिर आप यारां दोस्तां दा फैमिली च भी मैं बड़ा सीगा तो उन्होंने भी सारयां दा लुक आफ्टर करनी पैंदी हाँ जी इस करके हाँ जी हुण तुसीं इंग्लैंड कबड्डी फैडरेशन के प्रधान हो जी दो साल तो उस तो पहला भी रहे हो जी हाँ जी उदू पहला भी रहे जी हाँ जी उदू पहला यूके कबड्डी फैडरेशन के प्रधान रहे फिर एक बार असीं इकट्ठे होए सी 2014-15 की गल है 15 के बच्चे तो उदो भी प्रेजिडेंट रहे जी सो तो फिर दो फैडरेशन हो गई सी हाँ जी हाँ जी तो उदो इतने टीम भी साड़ी मेरी प्रधानगी थले आई सी इतने 2015 के बच्चे जी वो जो विश्व कबड्डी कप हुआ जी हाँ जी हाँ जी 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 सो हम जिस तरह दो साल हो गए थानू इंग्लैंड कबड्डी फैडरेशन के प्रधान बने तो पिछले बारी तो वैसे ही कबड्डी उधरों बंद की डॉप करके नहीं पिछली बारी तो डोप करके क्यों जिदा हम क्वेस्ट वाले होर एजेंसियां मिली डोप टेस्ट वाली उदों को बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की सर्च किया सारे भी जो कबड्डी करवानी है नशा रहत हाँ जी तो वो ता करके 6 महीने साढ़े उदा ही लग गए सानू एजेंसी नूं कोई वधिया जिहड़ी डोप टेस्ट वालेयां नूं सर्च करदेयां नूं सारेयां नूं हां जी ते पिछला साल तां फिर ओ लेट हो गया हां जी ऐतकी तां सारी पूरी तैयारी सी हां जी 100% प्लेयर भी लाए होए हां जी होए सारेयां क्लबां ने लाए सी इंग्लैंड वालेयां ने आपो अपने हां जी टीमां दे तां साडी टीम दे भी लाए होए सी प्लेयर सारे हां जी ऐ तां दुआबा वारीअर सुरखपुर दे सारे प्लेयर लाए होए सी वधिया वधिया दो तीन बाहरों भी लाए होए सी चंगे प्लेयर हां जी ते ओ तुहानूं हुण पता ही है कनेडा इंग्लैंड अमेरिका हां जी तो इंडिया वाले भी अद्धे के टूरनामेंट रह गए हाँ जी बिल्कुल जी मार्च के जो लास्ट के मैच हाँ जी हाँ वह सारे रह गए तो अगला जो प्लान हुई मीटिंग हजे कि नहीं हाले कोई नहीं हुई हाले इतें ही हूँ होगी होंगी होंगी है मीटिंग तो जी कि टूरनामेंट तो अगर अगस्त तो बाद होंगी होंगी है तो ऐतकी भी उदा ही होगी तो जाके सारा सलाह मशवरा जो मीटिंग होगा किया जाऊगा जी सो टंडा साहब आप हूँ गल करिए खेड ग्राउंडा की कि एक लोगों के मन के बड़ा व्डा भुलेखा शक है कि जदों कबड्डी खिलाड़ी के उपर पैसे लगते हैं तो लगते तो लखा के पर उन्होंने कमेंटमेंट की जाती है कि तैनू असी 20 देवे 25 देवे लाए ही है चाहे असी 5 लख लाइए चाहे 10 लाइए पर तैनू 25-30 हज़ार या 50 हज़ार जो भी करना है वो इस तरह कमेंटमेंट की जाती है तो एक दूसरा जिहड़े उन्होंने सन्मान दिए जाते हैं बड़े भी वो सारे फेक होंगे ने मैं अपने पिंड ढंडियां दे विच जदों टूरनामेंट 7 साल हो गए होंदे नू मैं पहले टूरनामेंट की गल करदा जी तो जदों साडे पहला टूरनामेंट होया जो कि उदों इन्हों का दफाड़ पै गया सगा मंगी दा तां अपने लुधियाणा दा आपस विच ही कोई 1.5-2 महीना टूरनामेंट ना सी होए 2 महीने एरिए दे लागे तां मैं ते मेरा ब्रदर छोटा असी भी इत्थे सी जिहड़ा कि इन्हां दी सुलह करवाउण नूं असी भी नाल जांदे रहे ते काफ़ी तेंद्र निज्जर सरजन सिंह चट्ठा ते इधरों मैं अवतार सिंह ढंडा मेरा ब्रदर अमेरिका रहिंदे ते उह वी इत्थे आ जांदे हुंदे सी मेरे नाल तो असं भी जाते रहे फिर उधर इन्हों की मीटिंग हुई फैसला होया तो फिर ढंडी पहला मैच होया तो जिद मेरा ख्याल है 32,000 रुपया लगा सी पहले साल तो मक्खी नूं जफ्फा लाया सी मंगी ने तुसीं अज मंगी तो जाके पुछ सकते हैं बे फेक आ जां किदां तैनू पैसे मिले आ जां नहीं मिले
दूसरे साल की गल है लद्दड़ लाया 1,32,000 मेरा ख्याल है उस बंदे जाके तुम पुछ सकते हैं अज भी तो मेजर लीग के खेड रहे हैं तो उन्होंने तुम पता कर सकते हो थानू पैसे मिले या नहीं मिले बे फेक सी फिर तुम जीवन माणकू तो 5.5 लाख लगा तो जे 4 स्टॉपर मोहरे खड़े थे अज भी उन्होंने जाके पुछ सकते हो थोड़े ना कोई सौदा होया फेक सी या किदा सी मनी नू पुछ सकते मलिया वाले बई तेरे ना कोई कमिटमेंट पहला हुई सी इस गल की तो लद्दड़ ना हुई सी लद्दड़ की रेट पर लगे फिर वो थानू दसन गए फेक आ बई जां सही है असी अज तक कोई फेक सौदा किया नहीं है तो फिर गल तुसी करदे सनमाना की पहले साल असी गड्डी दिती है तो 4 बुलेट मोटरसाइकिल भी दिते सी वो भी पुछ सकते भी पैसे प्लेयरां नू मिले आ जां नहीं मिले चौहान भी फेक आ जां नहीं तो फिर दूसरा जो गड्डी की गल है गड्डी नहीं सी असी लियांदी तो असी 17 लाख मैं पाया सीगा तो 10 लाख साढ़े जो कि साढ़े हुण दुआबा वरीयर दे भी नाले सपोर्टर आ बाहर अपने कनेडा दे विच जसविंदर सिंह शोकर बलबीर राय लाली ढेसी तो सारिया का 10 लाख नहीं पाया 17 साढ़े 27 लाख रुपया ही झादे नूं दित्ता झादे नूं दित्ता अज भी तुसीं झादे कोल पुछ सकते हैं जो मर्जी जी एनी टाइम जाके इनकुआरी कर सकते जी। तो दूसरा कबड्डी के जिहड़े खिडारी ने पहला तो कोई नहीं बोलता बाद दे विच कई बार कई थां तों गल उभर के सामने आउंदी है कि कबड्डी खिडारियों नूं जिहड़ा नशे वल है वह प्रमोटर लाउंदे ये गल बहुत सुनने च आउंदी है पर मैं इस गल का जितों तीन मैं अपनी गल भी करदा तो ये हो सकता भी कोई दिंदा होवे लवाउंदा होवे मेरा ख्याल आ भी मैं अज तीन कोई भी प्लेयर साबित कर दे भी टंडे ने किसी सरिंज भी अज तक लिया के दी कोई नशा लिया के दिता जिस प्लेयर नूं गया तू टीके ला के खेल तो मैं प्रूफ कर दे कोई भी प्लेयर तो मैं थोड़ा दिनदार हूँ होर किसी की मैं कोई गरंटी नहीं ले सकता जे भी कोई प्लेयर कहता वह खुल के ना लवे मैनशन करे कि लोगों को भी पता लगे जी जी पब्लिक के सामने आवे हाँ जी बिल्कुल जी लोगों को पता लगना चाहिए भी सच की है क्योंकि रौला तो जिम्मे लिफाफे तो बड़े बना बना के गल्ला बड़िया होंगे ने पर सच लोगों के सामने आवे तो वो जरूर आना चाहिए हाँ जी बिल्कुल तो हूँ भी असं चाहते हैं गांह भी हाँ जी जिदा कि हम नॉर्थ इंडिया कबड्डी फैडरेशन है बाकी दियाँ भी सारे का यही है जो नशा सारे फैडरेशन का एक ही है जो नशा कोड है कबड्डी का नशा लगा हाँ जी बढ़िया जाए जी बदनामी होंगी है हाँ जी तो इस करके तो साड़ी तैतकी भी सारिया की यही सी तो गांह भी यही रहूगा हाँ जी कबड्डी के नशा रहत कबड्डी होनी चाहिए थी। हाँ जी होगी भी नशा रहत तो इंग्लैंड भी ड्रग कमेटी भी बनी सी तो जेडे के नशा रहत ही टूरनामेंट 100% जेडे के नशा रहत है कि प्लेयर जा रहे जेड़ा कोई नशे किसी का भी इतों चैक हो के एजेंसी के थ्रू टैसट दे के जाने से डोप टैसट दे के जोड़ा बंदा भी नशे च पाया गया इंग्लैंड खेड नहीं जा सकता कितने भी जानी वर्ल्ड की कमेटी बनी सी ना कनेडा ना अमरीका ना इंग्लैंड वो प्लेयर बाहर नहीं जा सकता क्यों नहीं सकता जी जी सो जिस तरह हम सारिया फैडरेशन जिहड़ियां अड्डो अड्ड आपो अपने बेस पर बहुत वधिया काम कर रही ने चाहे वह नॉर्थ इंडिया कबड्डी फैडरेशन है चाहे वह मेजर लीग है या पंजाब कबड्डी फैडरेशन है पर तुहानू ही लगता भी जे सारे इकट्ठे हो गए इस चीज़ का वास्ते हमला मारीे तो हल बड़ा वधिया हो सकता सारिया का एम तो इको ही है भाई जे इको ही इकट्ठे हो जाए तो वो नाल दी रीजनिंग है बहुत वधिया बेहतरी का काम आ करते तो सारे ही है जे एक प्लेटफॉर्म से इकट्ठे हो गए कर फिर तो रौले मुक जाए हाँ जी तो फिर नाले जो भी कबड्डी की बेहतरी लई बहुत वधिया बहुत कदम चुके जा सकते हाँ जी बिल्कुल तो टंडा साहब हुण आपां गल करिए तुहाडे परिवार की तुसीं परिवार के कौन हो असी 3 ब्रदर हैं 2 अमेरिका दे विच ते मैं इंग्लैंड विच ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜੀ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ 2 ਬੇਟੇ ਆ ਤੇ 2 ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਉੱਥੇ ਜੰਮੇ ਪਲੇ ਜੀ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬੱਡੀ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਜੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ ਆਪ ਤਾਂ ਸੀਗੇ ਮੇਰਾ ਸੀਗਾ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ 1.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾਰਮਲ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਨਿਆਣੇ ਪੜ੍ਹਾਏ ਸੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੀ ਲਾਇਆ ਸੀ ਜੀ ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟਸ ਦਾ ਵੀ ਕਾਫੀ ਪਹਿਲ ਦਿੰਦੇ ਉੱਥੇ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀਗਾ ਹਾਂਜੀ ਅਤੇ ਵੱਡਾ ਮੁੰਡਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਬਈ ਉੱਥੇ
दौड़ों के भी तो अपना क्रिकेट च भी काउंटी लिए पहला चुने गया तो फिर वह फुटबॉल च भी उस टाइम वधिया प्लेयर से बहुत टॉप का तो नोटिंगम फॉरस्ट फॉरैसट वाले ने भी उन्होंने अप्रोच की थी तो उदो साडे मैसेज नहीं मने वो कहते न्याणे सट पेट लग जाती है तो जोड़ा कि अं मगरों पछता रहे जी हाँ भी जी उत्थे पा दे इधर ज़्यादा झुका नहीं नहीं इधर है ना मेरे नाल कबड्डी तो जाते रहे हाँ पहला जिदा नॉर्मल न्याणे खेलते खेडते भी रहे फिर साउथहाल मैच होया काफ़ी पुरानी गल आ तो जोड़ा वड्डा मुंडा मेरा हेमंत सिंह तो वह 17 साल का है 22 साल के न्याण जो खेलिया उत्थे मेरा ख्याल शायद वीडियो भी बनी होगी देश प्रदेश भी आया सगा उन्हें पहली बार शूल आए थे तो उत्थे उन्हें 11 कबड्डियां पाई तो 9 नंबर लै गया हाँ जी तो फिर यूनिवर्सिटी जान करके तो पढ़न हुशियार से फिर करके वह कबड्डी वाल मतलब उधर पढ़ाई पास पढ़ाई वाल ज़्यादा हाँ जी जी है सो बड़ा वधिया लग्या ठंडा साहब तुहाडे नाल गलबात करके सो हुण लास्ट दे विच तुसीं अपने वल्लों अपने सारे खेड जगत नूं की मैसेज देना चाहो मैं यही मैसेज देना चाहना बई आपां सारे रल के हमला मारीए इकट्ठे हो के जिहड़ा कबड्डी का नशियां का नशा रहत प्लेयरां नूं भी यही कहा कहिंदे आ सारिआं नूं बई नशे तो बिना कबड्डी होवे जिद्दां पहलां हुंदी सी जिद्दां कि हुण सारे उपराला करदे आ यही मैसेज आ हुण जो पंजाब दे विच ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਬੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਆਮ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਲਓ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਸ਼ਾ ਵੱਧ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੋਰੀਆਂ ਵੀ ਵੱਧਦੀਆਂ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਪੀ ਲਿਆ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਪਲੇਅਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਸਪੋਰਟਸ ਵੱਲ ਲੱਗੋ ਸਪੋਰਟਸ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਦੇਸੀ ਖੁਰਾਕ ਖਾ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਤਕੜੇ ਹੋਵੋ ਅਤੇ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਤੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦਾ ਵੀ ਭਵਿੱਖ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਣ ਸਕੇ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ सो एक बार फिर साढ़े वालों थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद जी तुम साढ़े जोगा समा कढ़िया थैंक यू जी थोड़ा भी बहुत बहुत रंगले पंजाब का जिन्हें साढ़े लिए समा कढ़िया सो दोस्तों ये सन इंग्लैंड कबड्डी फैडरेशन के प्रधान सरदार अरमजीत सिंह जी टंडा जिन्हों के नाल अज आप ने गलबात की सो जिन्होंने साढ़े चैनल में अजे तक सबसक्राइब नहीं किया चैनल में सबसक्राइब जरूर कर लेना तो यह उपराला साडा किस तरह का लगता लाइक और कमेंट भी जरूर करना अगली बारी असी तुहानू किसी होर शख्सियत दे रूप में करवावांगे उदों तक मैनू दिओ आग्या सत श्री अकाल।